हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल एम्पलीफायर रिपेयरिंग जोन। ये हमारे पास रिपेयर होने के लिए आया है आहूजा का SSA 250। इसमें हमारा प्रॉब्लम है मास्टर वॉल्यूम खोलने पर सड़सड़ाहट की आवाज़ आने लगती है। ये देखिए, हमारा जैक वगैरह कोई भी इनपुट नहीं है। कॉमन फ्लैश लाइट को ऑन करते हैं, कॉमन और 8 ओम में हमारा कनेक्ट है स्पीकर। अब एम्पलीफायर को हम ऑन करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, एम्पलीफायर को हमने ऑन किए हैं सीरीज लाइन पे। अब मास्टर जो वॉल्यूम है हम उसको खोलते हैं। ये देखिए, ऐसा आवाज़ हमारा आने लग रहा है। ड्राइवर बोर्ड हमारा ठीक है। अब जो मेन चीज़ है, हमारा जो ऑडियो सिग्नल ऑक्स 1 ऑक्स 2 और माइक चैनल का जो इनपुट हो रहा है, ये वाला तार, इसको अभी हम खोलेंगे। यहाँ पर हमारा कनेक्ट है। ये रहा, ये हमने खोल दिए हैं। अब वॉल्यूम को बढ़ाते हैं। ये देखिए, हमारा साउंड बिल्कुल गायब हो गया है। मतलब हमारा जो ये प्री एम्पियर बोर्ड है, इसमें हमारा गड़बड़ है। अब इस पे हमारा 4.2 वोल्ट के आसपास सप्लाई हमारा मिलनी चाहिए। मल्टीमीटर को हमने पहले ही 200 वोल्ट की रेंज में सेट कर दिए हैं। ग्राउंड पे हमने ब्लैक वाले को कनेक्ट कर दिए हैं। अब वोल्टेज हम इसका चेक करते हैं। इसका लगभग वोल्टेज हमारा मिल रहा है 5 वोल्ट। ये देखिए, यहाँ पर हमारा एक तो 18-15 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं इस वाली यहाँ पर। इसको हम बदलेंगे। पावर को हम ऑफ कर ले रहे हैं फ्रेंड्स। ये रहा हमारा 18-15 का ट्रांजिस्टर। ये देखिए, तो इसको हम बदलते हैं। पहले पुराने वाले को हम खोल लेंगे। यहाँ पर हमारा लगे हुए हैं फ्रेंड्स, ये देखिए, ये वाले तार। ये रहा हमारा 18-15 का ट्रांजिस्टर। इसको अभी हम नया लगाएंगे। इसको टांगे थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा।
हो गया है। ये देखिए हमने लगा दिए हैं। और फिर से हम एम्पलीफायर को ऑन करते हैं। ऑन कर दिए हैं। मास्टर वॉल्यूम को थोड़ी सी बढ़ा के यहाँ पर टच करेंगे। ये देखिए हमारा आवाज़ बिल्कुल गायब हो गया है। इसको यहाँ पे हम सोल्डर कर दे रहे हैं। ये रहा हमारा सोल्डर हो गया है फ्रेंड्स। ये देखिए आवाज़ बिल्कुल गायब। अब हम ऑक्स 1 में जैक इनपुट करते हैं। जैक हमने इनपुट कर दिए हैं। ये देखिए अब हम सॉन्ग चला के देखेंगे। नए नए वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स। और भी एम्पलीफायर है। इस 2K का वीडियो आज मैं नहीं बना पाया हूँ फ्रेंड्स। और इसका वॉल्यूम भी मैंने 3 चेंज किए हैं। ये देखिए ये रहा जो कि अल्फा कंपनी का है। ये देखिए और नज़दीक लाते हैं। ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है। कॉपीराइट आ जाएगी फ्रेंड्स, इसलिए हिंदी डीजे सॉन्ग में ही करेंगे। यहाँ पे सर्च करेंगे। सर्च करो। अब हम वॉल्यूम को खोलते हैं। High quality sound check. Keep quiet.